मैं हूं डॉक्टर संदीप हसे। स्वागत करता हूं आपका मोरवेदा कायरोप्रैक्टिक अपने चैनल पर। आगे है अल्ताफ जी। कैसे हो सर? बढ़िया हो सर, ठीक। आप 8 दिन का आज ट्रीटमेंट किया प्रॉपरली आपने, तो आज के दिन आपको कैसा फील हो रहा है? बहुत बेटर फील कर रहा हूँ। बहुत अच्छा। सबसे बड़ी बात अल्ताफ सर ज़्यादातर फॉरेन में रहते हैं, उनके 6 रेस्टोरेंट हैं और उनकी ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा होती रहती है और बहुत बढ़िया सैलरी है, तो स्टैंडिंग वर्क बहुत ज़्यादा करते हैं। यस सर। हाँ, तो क्या दिक्कत हो रही थी एक्चुअली, क्या हो रहा था कि आप यहाँ आए नासिक? सर मैं अब्रॉड में था और मुझे इतना पेन बढ़ गया था, मेरा ड्यूटी आवर्स थोड़ा ज़्यादा हो गया था, स्टैंडिंग वर्क भी ज़्यादा हो गया था और ट्रैवलिंग भी थोड़ा ज़्यादा हो रहा था। उससे धीरे धीरे मेरे बैक में इतना पेन बढ़ गया था कि मैं चल भी नहीं पा रहा था, बैठ नहीं पा रहा था, लेट नहीं पा रहा था, बहुत दर्द हो रहा था। तो काम पे मेरा फोकस कम हो गया था और इसी वजह से फिर मैंने सोचा कि अभी ट्रीटमेंट लेना ही ज़रूरी है और मैंने काम स्टॉप किया। पर कहाँ लेना मुझे पता नहीं। बेसिकली मैं नासिक का हूँ, तो मैं नासिक में ही ढूंढ रहा था विच इज़ द बेस्ट कैरोप्रैक्टिक फॉर द ट्रीटमेंट। तो बाद में सोशल मीडिया पे मुझे आपका एड्रेस भी मिला और रेटिंग भी बहुत अच्छा था, इसलिए मैं आया एंड आई एम लकी दैट आई एम हियर एंड राइट नाउ आई एम फीलिंग रिलैक्स एंड आई एम रियली हैप्पी एंड थैंकफुल टू यू। एक्चुअली आपका जो वर्क है 4 सेक्शन होते हैं, एक सर्वाइकल, एक थोरेसिक, लंबर और नीचे का कॉर्सिक्स और सैक्रल। ओके सर। तो क्या हुआ है, ये दोनों पार्ट है ना अनसपोर्टेड है, ये जो है लंबर और सर्वाइकल एरिया आप देखोगे, थोरेसिक एरिया को रिप का सपोर्ट है। यहाँ लोगों को प्रॉब्लम नहीं होती, दिन का वर्क ज़्यादा होता है, ट्रैवलिंग ज़्यादा होता है, ज़्यादा से सर्वाइकल पे लोड आता है। तो आप तो स्टैंडिंग थे ना, इसलिए लंबर पे ज़्यादा लोडिंग हो रहा था बॉडी में। यस सर। और ये जो इंटरवर्टिब्रल डिस्क है, ये डिस्क है और 2 वर्टिब्रा है, इसके बीच में डिस्क ज़्यादा स्टैंडिंग से क्या होता है, उसके वर्कलोड का प्रेशर से ये डिस्क बाहर आने लगती है, प्रोट्रूजन होता है। प्रोट्रूजन होते बाद में न्यूक्लियस पपुलस लीक होके बाहर भी आ सकता है। और वो जैसे जैसे बाहर निकलेंगी वैसे डिस्क बाहर निकलेंगी, तो ये जो वर्टिब्रा है, आपकी जो स्पाइनल नर्व है वो कॉम्प्रेस होने लगती है, पोस्टरली जो पीछे की तरफ बल जो डिस्क कॉम्प्रेस करने से। तो आपका जो मैं एमआरआई में एक्सप्लेन करूँगा, L4 L5 और L5 L7 में आपको ज़्यादा कॉम्प्रेशन था, इसलिए आपको रेडिटिंग पेन और आप ज़्यादा अच्छे से चल नहीं पा रहे थे, ब्रेक नहीं पा रहे थे, क्योंकि ट्रेच हो चुकी थी, वो प्रॉब्लम था। देखो अपना शेप देखो स्पाइन का, ये प्रॉपरली एक माइल्ड एस शेप का है। ओके, ऐसा पूरा इंस्ट्रूमेंट, पूरा इंजीनियरिंग है टेक्निक। तो हम क्या करेंगे, कायोप्रैक्टिस से इसकी अलाइनमेंट करते हैं और जो हमारा होलिस्टिक अप्रोच में है, इससे हम क्या करते हैं, इसको ताकत देके नरिश भी करते हैं स्पाइन को आयुर्वेदा से, तो जल्दी रिजल्ट आते हैं। ओके, अब एमआरआई पे थोड़ा मैं बता दूंगा। ये देखो, मैं थोड़ा सा एमआरआई आपको एक्सप्लेन करूँगा। अभी वो मॉडल पे दिखाएगा, तो नॉर्मल एस शेप माइंड एस, ये जो रहते हैं वर्टिब्रा है, ये स्पाइनल कॉर्ड है, मज्जा रज्जु बोलते हैं इसको, और ये जो वाइट है प्रोटेक्टिव फ्लूइड है, सेरेब्रल स्पाइनल फ्लूइड, ये कवर करता है। और इसके बीच में एक लिगामेंट लगता है, पोस्टीरियर लॉन्जिट्यूडिनल लिगामेंट, और ये लिगामेंटम फ्लैवम। ओके, उसके बीच में स्पाइनल कॉर्ड रहता है। ओके, तो क्या हुआ है, आपका जो स्टैंडिंग वर्क था ना, इसकी वजह से देखो ये डिस्क ज़्यादा उसको सीवियर इफेक्ट हुआ है, और ये जो न्यूक्लियस प्रोपोसस है ये बाहर आया है थोड़ा सा, 3rd ग्रेड, और ये आपके मज्जा रज्जु पे प्रेशर कर रहा है ना? दिख रहा है ना आपको साफ में? हाँ दिख रहा है सर। यस। और ये L5S1 में भी 2nd ग्रेड है, अभी न्यूक्लियस प्रोपोसस जगह पे है या लीक होके बाहर आया है। यस सर। तो हमने क्या किया, ये हाइड्रेशन किया, स्पाइन का अलाइनमेंट भी किया है, और सब प्रॉपरली इसका नरिशमेंट भी किया है। तो सिर्फ कायरोप्रैक्टर क्या करेंगे, एडजस्ट करेंगे, पर ये काला पड़ा है, देखो काला। हाँ, इसको आयुर्वेदिक हीलिंग से नरिश किया जा सकता है। हम इसका फ्लूइड कैपेसिटी भी बढ़ाया, लोडिंग कैपेसिटी भी बढ़ाया है। तो हमें जो मेडिकल रिजल्ट आते हैं, ये सब हमारा जो अप्रोच है, होलिस्टिक अप्रोच, उसमें डायनेलिंग, एक्यूपंक्चर ऐसा, और आयुर्वेदा, कायरोप्रैक्टिक, ऑस्टियोपैथी, डॉक्टर राम भोसले प्रणीत, संवान चिकित्सा, ये सब एक साथ करते तो उसका इफेक्ट मैजिकल आता है। तो आपको अब बहुत अच्छा लग रहा है, लंगड़ी भी कम हो गई,
मेरा मतलब है, और आप ये ध्यान में रखो, आपको स्पाइन होगा 6 महीने में तो 1 साल करना है, क्योंकि Sure. हमारी बॉडी को हम नेचुरल हीलिंग के लिए प्रमोट कर रहे हैं, तो आपको सपोर्ट भी करना है उसको। Yes, sir, sure. नहीं तो आप क्या होता है, लोगों को अक्सर यहाँ से चले जाते हैं, भूल जाते हैं हमें पेन था, बहुत लोग जाते हैं, फिर 2-3 महीने वापस आते हैं। और आप कंटिन्यू एक्सरसाइज का प्रैक्टिकल अभ्यास करेंगे तो रोज कंटिन्यू, आपको Sure. प्रॉब्लम नहीं आएगा। Sure, sir. ठीक है, और कोई दिक्कत है आपको? नहीं सर, समझ गया मैं, आपने बहुत अच्छे से समझाया, थैंक यू सर।
Hello sir, Right. I'll show you few exercise. Okay. You have to do this every day. Okay. Okay. Each practice should be done with the synchronization of your breath. ठीक है, जो भी प्रैक्टिस करोगे आपको आपके श्वास के साथ उसको कनेक्ट करना है. Okay. चलो, दोनों लेग्स को फोल्ड कर दीजिए और ये प्रैक्टिस आप मैट पे करना क्योंकि आपके दोनों हैंड शोल्डर लेवल पे रहेंगे. अभी इधर स्पेस नहीं है तो इसके लिए हम बेंड कर सकते हैं. Okay. Now bend your both the knees towards your left side. Okay, do not lift your shoulders up. आपके opposite side पे रखते हैं and stay there for 5 counts. 1, 2, 3, 4 and 5. धीरे से ऊपर करिए. Now bend your legs towards your right side. अपने left पे देखिए. Press your shoulders hard. Stay there. 5, 4, 3, 2 and 1. धीरे से ऊपर आइए. ये प्रैक्टिस आपको 5 टाइम्स करनी. फोल्डेड लेग लंबर स्ट्रेच. अभी हम करेंगे क्रॉस लेग लंबर स्ट्रेच. क्रॉस लेग मतलब योर राइट लेग ओवर योर लेफ्ट नी towards the left side. If your left leg is up, you have to bend towards your right side. Stay there. 5, 4, 3, 2 and 1. धीरे से ऊपर आइए. Other side, left over your right. चलो, right side. And stay there. Very good. 5, 4, 3, 2 and 1. Slowly come up. Okay. Now bring your both the knees closer to your chest. Hug yourself. खुद को पकड़ लीजिए. And stay there. Relax your neck. Stay there. 5, 4, 3, 2 and 1. From here only, grab your toes. अंदर से दोनों हाथों को लेना है और अपने टोस को पकड़ना है, पैरों की उंगलियों को, और धीरे से ऊपर करना है. यस, स्टे देयर. आपको आपकी पूरी स्पाइन यहाँ पे फील होगी मैट पे. Yes. ओके, स्टे देयर. 5, 4, 3, 2 and 1. Slowly take your legs down and नीचे. Straighten your leg. Now lie down on your belly. अपने पेट के ऊपर बैठ जाइए. Deep breathing करना है 5 times. Inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale. Last, inhale, exhale. Okay, now place your both the hands to the floating ribs. दोनों हाथों को अपने thighs के नीचे रख दें. Place your both the hands under your thighs. Right hand under your right thigh, left hand under your left thigh. Legs together. Your chin and shoulders resting on the mat. Inhale, lift your right leg up. Exhale down. अपने ब्रेथ को सिंक करना है, ठीक है? Inhale up, उठाओ. Exhale down. Inhale up. Exhale down. Inhale up. Exhale down. Other leg. Inhale up. Exhale down. Inhale up. Exhale down. अभी दोनों पैर साथ में. Inhale up. Very good. Exhale down. Inhale up. Exhale down. Inhale up. Exhale down. Inhale up. Normal breathing, stay there. उधर ही रहना, होल्ड करो. 5, 4. धीरे वही तक अपने अपर बॉडी को उठाना है. Inhale, नहीं, ये अपर बॉडी मतलब ये. Exhale down. Inhale up. Exhale down. Inhale up. Exhale down. Exhale, ठीक? ये हाथों को ऐसे रखना है. Okay. Inhale up. Exhale down. Very good. Inhale up. Exhale down. Inhale up. Normal breathing वही रहना है. 5, 4, 3, 2 and 1. धीरे से नीचे आना है. And relax. Lie down on your back. Complete awareness on your breath. When you inhale, bulge your belly up. जितनी लंबी गहरी श्वास होगी, पेट को ऊपर की ओर को लाना है और श्वास छोटे को अंदर की ओर लेना. Very good. Inhale up.
exhale down, inhale up, exhale down, inhale up, exhale down, inhale up, exhale down, inhale up, normal breathing, stay there, 5, होल्ड करके रखना है ब्रेथ को, 4, 1, धीरे धीरे श्वास छोड़ो, जितना गहरी और जितनी लंबी गहरी श्वास छोड़ सकते हो छोड़ते रहो, 1, 2, 3, 4 and 5, नॉर्मल ब्रीदिंग, ओके। ये अपना स्पाइन डिस्ट्रैक्शन भी होगा और स्पाइन स्ट्रेंथनिंग भी होगा, तो आ जाइए, आपको लॉक कर देती हूँ, आगे और आगे और आगे, ओके। अब धीरे से बेंड फॉरवर्ड, आगे झुक जाइए, झुको झुको, नीज सीधे रखने की कोशिश करो, ठीक है। अब धीरे धीरे इसको लूज नहीं करना है, अपने दोनों पैरों को पीछे लेके जाओ, लेके जाओ, लेके जाओ, नीचे रखो, आपकी हील्स टच होनी चाहिए बॉल को, ठीक है, और नीचे और नीचे और नीचे लेके आओ, वेरी गुड, और दोनों हाथों को आगे लेके जाओ और आगे लेके जाओ, आपको स्ट्रेच फील हो रहा है, यस, वेरी गुड, सामने देखो और नीचे जाने की कोशिश करो, चलो गो डाउन, हील्स को नीचे टच करने की कोशिश करो, स्ट्रेच योर हील्स डाउन, वेरी गुड, देयर यू गो, स्टे देयर, 5, 4, 3, 2 and 1। अब धीरे धीरे दोनों हाथों से पीछे चलते हुए आना है,